कैमरा में भाई इतनी बड़ी प्रॉब्लम है ना, फिर भी पता नहीं लोग इसके बारे में क्यों नहीं बात कर रहे। मतलब इस बार इन्होंने नया कैमरा बटन दे दिया है, स्पेशल वीडियोस के लिए कैमरा को अलाइन कर दिया है, लेकिन भाई इनकी वीडियो में आवाज ही नहीं आ रही है। लेट मी शो यू। अब यहाँ पर मैं अगर स्नैपचैट के ऊपर कुछ भी रिकॉर्ड करता हूँ तो आपको यहाँ पर आवाज आ जाएगी, मैं जो भी बोल रहा हूँ आपको आवाज सुनाई देगी। तो आपको यहाँ पर आवाज आ जाएगी, मैं जो भी बोल रहा हूँ आपको आवाज सुनाई देगी। लेकिन अभी यहाँ पर सेम टाइम पे मैं अगर नॉर्मल कैमरा से कोई भी वीडियो बनाता हूँ और मैं वहां पर कुछ भी बोलता हूं तो भाई आपको यहां पर आवाज सुनाई नहीं देगी। अब मैं जो भी बोल रहा हूं ऑब्वियसली कैमरा पे ही बोल रहा हूं, एंड इसको बंद किया एंड इस वीडियो को ओपन किया, यहां से अनम्यूट किया और यहां आप आवाज सुन के देखो, यहां पर कोई भी आवाज नहीं आ रही है। एंड अगर मैं सेटिंग्स में जाके इसके ऑडियो मिक्स के फीचर भी दिखाता हूं, लाइक इन फ्रेम दिखाता हूं, तो भी यहां पर कोई आवाज नहीं आ रही है। या स्टूडियो मोड में या किसी और मोड में भी जाता हूं तो वहां पर भी कोई आवाज नहीं देखने को मिल रही है। मतलब यार कोई इंसान 1.5 लाख रुपए लगा के एक नया आईफोन लेता है तो उसके साथ ऐसी प्रॉब्लम्स क्यों देखने को मिलती है। मतलब एप्पल वालों ने कैमरास के ऊपर इतना ज्यादा काम किया, फिर भी वहां पर मेन जो चीज है, मतलब कैमरा में वीडियो का जो मेन काम है ऑडियो का, वो ही यहाँ पर मिसिंग है। तो भाई मुझे लगता है इसके ऊपर कोई पैसा स्पेंड करना चाहिए। पूरा 1.5 लाख रुपए मेरे तो बर्बाद हो गए हैं। मैं कहूंगा कि भाई आप लोग भी अपना पैसा बर्बाद मत करना और शेयर कर देना इस वीडियो को अपने उन दोस्तों के साथ में जो एक नया आईफोन 16 लेने का सोच रहे हैं।